Sit by them. Sit, sit, sit. Sit, sit, sit. Photo. Sit. Gentlemen center. देख देखा चल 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 ना उधर और किधर बैठी हाँ इधर ही है ना देख रही ना रुकना हाँ आता भाई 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 सब लोग पीछे हो जाएगा डायरेक्टली अंदर जाएगी कुछ नहीं होगा सब लोग पीछे हो जाओ पीछे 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 बस इधर इधर बस हट गया बस बस आप लोग हट जाओ थोड़ा फ्लैश जैकलिन स्ट्रेट तू सर नीचे ले ना Hey guys, can we see a little more energy here? I know you've been waiting, but what the hell? When it's the hottest song of the year, you've got to wait. It is. Yeah? Yes. Okay, I can tell you, in the last 10 years, I'm not aware of a similar thing happening where a riff of a song in a trailer got this huge response from media, from audiences, from the digital space saying, we want a video. And I'm really happy to tell you that today we're going to be presenting the hottest song of our film. It's so bloody hot that we've got, you know, we've got fire extinguishers also outside. So without further ado, let's present to you the hottest action song of the year. Hot, wasn't it? Come on, we can do better than that, guys. Okay, so now let's get the hottest pair in town on the stage. Come on, guys. Check. Siddharth Malhotra and Jacqueline Fernandez. That's it, guys. Come on. Come on. So much light, we can't see them. Thank you. Yeah, I know. Apologies. Yeah, we came a bit late, but... अभी इसकी बात करते हैं गाने की बात करते हैं इट्स वर्थ द वेट ओके थैंक यू दैट्स व्हाट वी वांटेड टू हियर वी आर सुपर एक्साइटेड टू प्रेजेंट दिस सॉन्ग इज वन ऑफ माय फेवरेट सॉन्ग्स एंड आई थिंक वीडियो भी इज वन ऑफ द मोस्ट हॉटेस्ट वीडियो आई हैव डन एंड आई एम सो हैप्पी दैट सचिन जेकर गिव अस दिस म्यूजिक यू गोना मीट देम इन अ व्हाइल बट फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कॉल द रिस्की एलिमेंट द रीजन दैट वी ऑल हियर हमारी पिक्चर में सब कुछ डबल होता है हमारे दो डायरेक्टर्स हैं दो म्यूजिक डायरेक्टर्स हैं मेरा भी डबल रोल है इस पिक्चर में जैकलीन एक ही है बिकॉज शी मेक्स अप फॉर टू पीपल बट देन नाउ वी विल कॉल आवर डायरेक्टर डुओस राज एंड डीके ऑन स्टेज अच्छा इन केस पीपल गेट कंफ्यूज ये राज है और वो डीके है कम कैन वी हैव माइक्स फॉर देम या थैंक यू फॉर ऑल कमिंग एंड We had like 4 songs in the film initially, but then the genius duo Sachin and Jigar decided to surprise us with this new song, and suddenly, sorry, hello, can you hear? Yeah.
Yeah, so Sachin and Jigar surprised us with a new song which wasn't part of our original plan. We really wanted a ultra cool, a super cool song for the film because we had every other genre, you know, different kinds of songs in the film, but we were missing that one song that represented the theme of the film because I think it's a very cool, slick, funny, quirky film. And this is a song, I feel, it's one of its kind. I haven't heard one before like this. And we're all in love with it. So yeah, here to share the love. Thank you. Full credits to Sachin and Jigar for coming up with the... Hello? Can you hear this? Hamare. Oh. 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 Your phone. It's your phone. Okay, is it better? Yeah. No. Is it better? Yes. Throw your voice. Yeah, okay. Is it better? Abhishek is calling you. Yeah, I'd like to invite the composer duo, our fourth collaboration together in a row. This is the fourth film we made, and I've loved every single song they've made for us, including this one. Sachin and Jigar. How can we do this without Siddharth rapping with us? Yeah. And by the way, this is the first time I rapped for any song. And all thanks to these two. The one who helped me. Aur itni mehnat kari in logon ne mere gaane pe. Aur I think it's all... Bilkul mehnat nahi ki. He's a complete natural. No. He's the guy you're watching there. You want to go to the cinemas and watch him do his little dishum and little with Jackie. And you know, everybody keeps asking us ke gaane ke liye inspiration kya hai. Yeah, the title. Of course, this film mein bahut sari guns hai, ek gentleman hai, aur ek hot Leela hai. So banduk meri Leela to banta hai. So this one is for you guys. Sid, can we go live? Yeah, sure, come.
Okay. All right. Before we go ahead, I'm going to ask Siddharth to Thank rap you guys. Again. Let's do the rap again. What do you say, guys? Come on, join your hands. Come on, join your hands with me. One, two, okay. three, four. कुड़ी लगे तू बरेटा की बेटी तेनू विखिया ते खिंच गई बेटी तेरे लिए खालू सीने पे गोली फिर क्यों तू मुझको ही गोली देती हटे नजर ना तेरे फिगर से जाए उंगली ये सीधे ट्रिगर पे जो निशाना था ना जाना तेरी नजरों पे शूटर कहने लगे सब मुझे घर पे I love this track, and I think I'm so happy to be a part of this song as well. More than just an actor and lip syncing, all thanks to these two. Cheers, cheers. And we are so excited about our music today and this song. The film is going to come out in a week, yeah. And we're hoping everyone just sings Bandook Bani Laila. So before we check out, I want to just call Raj DK. Vijay sir, I want to thank Rucha because, you know, generally as composers, we don't get opportunity to do a hip-hop song in the original way it should be. I think big guts and big love to all these guys. Yeah, this is one cool production house to do a song like this, man. And of course, Jackie, I have to tell you, you look smoking hot in this video, man. Okay, so I Sid definitely helped with that. So this is a perfect opportunity. Members of the media, we are open for photo opportunities, so you can do that. Post that. We're going to be opening for Q&A. And finally, the song that we've all been waiting for is now launched, Bandook Meri Laila. All of us are extremely excited. I know you have a few questions. We're going to be opening the session for Q&A in the next few seconds. So we're just prepping up for the Q&A that's going to be starting in the next few seconds. Members of the media, we'll have a lot of time for photo opportunity. We are starting with the Q&A session now. Thank you. Can we please get the chairs on stage? Where are you? Hi. On you. Hi. Alok. Hi. सवाल ये है कि किस तरीके से गाने का आगाज हुआ? क्या ये पहले फिल्म में था या वन लाइनर था और क्या ब्रीफ था? मैं हर बार जब आपसे मिलता हूँ आपके बाल बड़े बड़े होते चले जा रहे हैं बरकत है ये या गेट्स कूलर हाँ सॉरी आई वाज इन हियर योर हियरिंग सॉरी ये गाना पहले से फिल्म में था या बाद में ब्रीफ दी गई एक्चुअली देखिए राज एंड डीके उनके साथ एक केमिस्ट्री है और वो लोग हमेशा हमको पुश करते हैं आउट ऑफ द बॉक्स कुछ करने के लिए और इस फिल्म में हम लोग काफ़ी मेन फ्रेम रहे और फिर जब तक पहले चार गाने हुए तब तक हमको ऐसा लग रहा था वी आर डूइंग व्हाट नीड्स टू बी डन फॉर अ फिल्म लाइक दिस बट देन वी सॉ द फुटेज एंड देन वी स्पोक इन पर्सन द फोर ऑफ अस एंड देन वी थॉट कि कितने दिन बाद एक ऐसी फिल्म आ रही है जिसमें आप एक डैशिंग गुड लुकिंग टॉल एक्शन हीरो को देखोगे एक माइंड ब्लोइंग
लैला को देखोगे तो कैसे ऐसा हो सकता है दैट वी डू नॉट ब्रिंग देम फॉरवर्ड इन द प्रमोशन डू अ सॉन्ग जस्ट बिटवीन द टू ऑफ देम व्हिच इज कटिंग एज व्हिच इज सो 2017 एंड थैंक्स टू राज डीके थैंक्स टू फॉक्स दैट दे हैव गिवन अस द लिबर्टी तो उनके बनते हुआ सिद्धार्थ आपकी किस तरीके से एंट्री हुई जब रैप करने को बोला गया क्या झिझक थी स्टूडियो के थोड़ा बातें बताएं हाँ जब ये गाना मैंने सुना पहली बार एज अ स्क्रैच तो आई फेल इन लव विद दिस ट्रैक यार आई थिंक हमारी पिक्चर के लिए एकदम एप्ट है एकदम फिट है इट्स गॉट एन एटीट्यूड इट्स अग्रेसिव इट्स कूल एंड सो आई वांटेड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस एंड वी वर डिबेटिंग शुरुआत में राज एंड डीके एंड सचिन जिगर की इसमें रैप होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए एंड आई वर्क विद सम रियली गुड रैपर्स इन द पास्ट एज वेल पर इस बार ऐसे ही हमने कहा कि यू नो सिंस फॉर द वीडियो लेट्स ट्राई एक बार मस्ती के लिए ट्राई करते हैं एक रात को तो आई जस्ट वेंट आउट टू द स्टूडियो हम लोग डबिंग कर रहे थे एनीवेज वहाँ पे थे एंड दे केम अप विद सम रियली कूल लिरिक्स और फिर उन्होंने काफ़ी मेहनत करी रियाज करवाया एक्चुअली ही इज जस्ट बीइंग लिटिल मॉडेस्ट ही इज एक्चुअली अ हिप हॉप लिसनर हिमसेल्फ और उनसे आप अगर बात करोगे वन ऑन वन तो उसकी उनकी पूरे आईट्यून्स में सिर्फ हिप हॉप सॉन्ग्स हैं सो ही हैज़ द फ्लो इनसाइड हिम टू रैप एंड वी हैव वायु हु रोट वी हैड ग्रेट लिरिक्स टू गो विथ So I think with his voice, when he tried, we didn't even redub it second time. The truth is that the first time he dubbed, it's there. But Jacqueline से आपने rap नहीं कराया? Jacqueline inspiration है हमारी लैला inspiration है. इनसे rap कैसे कराएंगे? ये तो present है यहाँ पे तो वही काफी हमारे. और आलोक हम wait करेंगे कि ये franchise इतनी बड़ी हो कि दोबारा हम second part करें और that second time then Jackie will do the rap. बंदूक मेरी लैला फिर से. विजय सर फिल्म रिलीज होने में बहुत कम वक्त बचा है यहाँ से किस तरीके से क्या स्ट्रेटजी होगी फॉक्स की मैं आपसे आपको बताऊं कि द गुड न्यूज इज वी हैव अ रियली गुड कूल कंटेम्प्रेरी फिल्म एंड ऐसी ज्यादा फिल्में नहीं होती विच यू कैन एक्चुअली मेक द स्टेटमेंट बिफोर द रिलीज बट आई कैन टेल ईच वन ऑफ यू दैट वी हैव गॉट अ रियली गुड कूल फिल्म एंड आई थिंक आई एम रियली गोना रिक्वेस्ट यू ऑल टू एक्चुअली स्प्रेड द मैसेज आउट बिकॉज पीपल नीड टू नो दैट Here comes a film which has got all the masala, all the entertainment, but it's also got a point of difference. And I think that's, you can't say that about many films. And I also have a confession to make, whilst all of us loved Bandook Meri Laila, the only reason it is it's got to this point is because of him. Oh, absolutely, absolutely. So I've been dying for this song to come out, but abhi bhi aaye, de raha hai, dost raha hai, or I think it's still a very good track and it's going to really help our film. And I'm sure people will enjoy it. We've got such love. जब शुरुआत में टीजर निकला था, I remember these two हमारी फिल्म का जो अनाउंसमेंट हुआ था टाइटल का, there was an online teaser that came out. उसमें सिर्फ धुन थी इसकी. There was only one tune, and the amount of messages I got on social media, Jacqueline, Rajnik, all of us got. So we knew that we had a number that we had to take out. And but it's I think today it's out. So I'm super excited, and I've been a part of it. All thanks to these guys. So yeah. Absolutely. And please spread this message. क्योंकि अगर ये फिल्म बड़ी होगी ये फिल्म हिट होगी तो इसका पार्ट टू बनेगा और आपकी ख्वाहिश पूरी होगी हमने जैकलिन के लिए ऑलरेडी एक हुक भी सोच के रखा है बंदूक मेरी लैला बॉम्ब मेरा छेला सो ये फिल्म को हिट करवा दो एंड यू विल हियर जैकलिन सिंगिंग हेलो सिद्धार्थ टुवर्ड्स योर राइट इट वाज माय राइट अच्छा हाँ जी सिद्धार्थ 70s 80s और 90s का दौर जो था बहुत एक्शन फिल्में बनती थी लगातार एक्शन फिल्में बनती थी फिर बाद में एक्शन फिल्मों का दौर चला गया और अलग अलग जॉनर की फिल्में बनने लगी अभी भी बनती है फिल्में लेकिन बहुत ऐसी कम बनती हैं तो आप इसमें एक्शन कर रहे हैं आपको ऐसा लगता है कि वो जॉनर पूरी तरह से विद अ बैंग लौटना चाहिए और आप इस तरह की एक्शन बेस्ड फिल्में और करें जैसे कि इसमें नज़र आ रहा है बिल्कुल मुझे एक्शन ये जॉनर बहुत पसंद है और ऐसा हो रहा है कि रिसेंटली शायद अलग किस्म की पिक्चरें बनी आई थिंक सारे किस्म की पिक्चर बन रही हमने काफ़ी देर से ऐसा स्टाइलाइज एक्शन कूल एंटरटेनमेंट एंटरटेनिंग एक्शन इज गॉट अ लॉट ऑफ कॉमेडी इन इट ऑल थैंक्स टू देम काफ़ी देर बाद देख रहे हैं एंड मेरा खुद का नज़रिया ऐसा है कि यार मुझे ऐसी पिक्चर देखने में इतना मज़ा आता था पहले और आज मैं खुद कर रहा हूँ सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी अ पार्ट ऑफ अ प्रोजेक्ट विच कैन एंटरटेन पीपल विद एक्शन एंड यू नो गिव देम अ 2 hour का मसाला पिक्चर एंड स्टिल लुक एक्सट्रीमली कूल एंड रैप इन वन सॉन्ग ऑल्सो सो या आई थिंक द होल टीम फॉक्स से लेके राजन डीके तक यही एंडेवर है कि हम ये एक्शन जॉनर वापस लेके आए जो यूथ है ऑल द यंगस्टर्स ऑफ द कंट्री शुड सी दिस एज एन इंडियन एक्शन फिल्म दे कैन बी हैप्पी अबाउट यू नो एंड शो इट टू पीपल आउटसाइड बिकॉज रिसेंटली हमने बहुत बड़ी मैग्नम ओपस देखी है अलग अलग जहाँ पे बहुत सारा सीजी है फैंटेसी एक्शन फिल्म देखी है इस किस्म की आई थिंक एक्शन फिल्म नहीं आई है
And I would love to do, you know, films like this in the future. And I will make sure that hopefully if these guys write one more and they compose more music, that we will come out with another part in a few years. विजय एक सवाल मेरा आपसे विजय सर आपसे एक सवाल है कि फॉक्स जो है बहुत अलग अलग तरह की फिल्में बना रहे जॉली एलएलबी हो सीरियस किस्म की फिल्म थी एक सोशल टॉपिक था नीरजा एक रियलिस्ट रियलिज्म पर बेसिक फिल्म थी तो आप हर तरह की फिल्में ट्राई कर रहे हैं हर तरह के जॉनर को अटेम्प्ट कर रहे हैं कोई स्ट्रैटेजी है कि यार कोई भी जॉनर छोड़ना नहीं है क्योंकि पहले फॉक्स बहुत ज्यादा मेनस्ट्रीम फिल्में कर रहा था अब अलग अलग तरह की फिल्में हमें देखने को मिल रही है तो उसके बारे में कुछ बताएं आई थिंक रियलिटी ऐसा है कि वी आर ऑल सीइंग कि ऑडियंस बदल गया है बट द गुड न्यूज इज दैट ऑडियंस वांट्स अ गुड फिल्म दे वांट अ फिल्म व्हिच इज एंटरटेनिंग दे वांट अ फिल्म जो थोड़ी अलग है व्हिच इज नॉट समथिंग दैट इज प्रेडिक्टेबल एंड जो हमारा इरादा है कि वी वांट टू मेक अ पोर्टफोलियो ऑफ फिल्म्स वी वांट टू मेक मोर फिल्म्स एंड देन व्हाट वी आर मेकिंग टुडे but and you know we would want to make different genres of film but at the end of the day it's got to be a great film it's got to be a good film it's got to make some statement it's got to give a reason for the audience to come in and pay for it and Gentlemen is one of those films which completely paisa vasool film hai and I believe that whether it is the youth whether it is families they're all going to love the film and I'll also share with you I actually was at a Fox conference and I shared the materials for the our film with them and everyone in the room and there were people from America UK Asia Australia everyone has loved the film so I believe that this is a film that speaks to you know a certain language which the youth in India are also looking for and so we're really excited very very excited about this film ek chhota sa sawal aur hai ki jaate jaate कि फेडरेशन की स्ट्राइक शुरू हो गई जिससे फिल्मों की शूटिंग पर और सीरियल की शूटिंग पर भी बहुत असर पड़ने वाला है कोई स्ट्रैटेजी है कि उस स्ट्राइक से कैसे बाहर आया जाए और फिल्म सिटी के बाहर प्रोटेस्ट हो रहा है जो मैंने अभी देखिए आज सिर्फ बंदूक मेरी लैला की बात करेंगे एंड लकीली हमारी पिक्चर खत्म हो गई अभी बस रिलीज होने वाली है तो एक सवाल मैं सिद्ध आपसे पूछना चाहूंगा आपने इस फिल्म में दो कैरेक्टर्स प्ले किए हैं एक गौरव और दूसरा ऋषि सिद्ध अपने जो पर्सनल लाइफ में किस कैरेक्टर के ज्यादा नजदीक पाए जाते हैं मतलब ऋषि गौरव दोनों मेरे में इतने सारे पहलू हैं कि मैं इन दोनों में से किसी की तरफ भी जा सकता हूं अगर एक्टर नहीं बनता तो शायद ज्यादा गौरव होता बट अभी इस प्रोफेशन में हूँ आई वुड से गौरव के एक्चुअली आप पिक्चर देखेंगे उसके सपने इतने टिपिकल हैं इतने इतने आई थिंक नॉर्मल जिंदगी जीनी है उसको 9 to 5 जॉब चाहिए उसको एक मिनी वैन उसके पास है जहाँ वो बच्चे की प्लानिंग कर रहा है उसको कुकिंग आती है अपनी बीवी के लिए वो सिर्फ इंतज़ार कर रहा है कि कब कोई लड़की मिले और उसको घर ले आए और बाकी सब तैयार है उसके लिए तो मेरे ऐसे कोई सपने नहीं है अभी तो मेरे को ज़्यादा आई थिंक आई वुड कम इन टू द ऋषिज़ कैटेगरी जहाँ पे वो बाइक चला सकता है बिल्डिंग से कूद सकता है आउटडोर स्पोर्ट्स आउटडोर एक्टिविटी कर सकता है सो आई वुड थिंक मेबी मोर क्लोजर टू ऋषि हाय संजय मिश्रा फ्रॉम नवभारत टाइम्स वीडियो जो इस गाने का है वो बहुत ही खूबसूरत है बहुत ही अलग तरह का है बहुत ही खूबसूरत है तो इसको जो बनाया अटक गया क्या दूसरा फोन क्या हो गया प्लानिंग लाइव है ये लाइव है तो इस वीडियो को बनाने की प्लानिंग कैसे की गई और क्या मुझे ऐसा लग रहा है कि आधा वीडियो फिल्म की कहानी बताता है और आधा शूट किया गया है बिल्कुल सही कहा आपने या सो द आइडिया इज टू डू दैट टू गिव द स्पिरिट ऑफ द फिल्म एंड यू नो एंश्योर दैट यू गेट द आइडिया एज टू व्हाट काइंड ऑफ फिल्म इट इज वेल लाइव है लाइव इट्स नाउ भारत टाइम्स हेलो हाय लाइव स्पीक इन हिंदी बट एट दिस हिंदी तो आप बोलो हेलो सो yeah the idea is to do a video that is unique because we don't have a video like this a lot of brains got behind this and figured out the marketing team and the creative team everybody got together and said how do we do a video that is representative of this coolness in the song it's all driven by the song it's all driven by that phrase and at the same time represents the film so hence we have this I feel very unique video आप कुछ बोले और हिंदी में बोले इसके लिए कुछ बोलूं और हिंदी बोलूं क्या बोलूं भाई ऐसे क्या गाने गाने शुरू कर दूं आपने किस तरह की प्लानिंग की और मतलब कितना कंफर्टेबल था आपके लिए इसकी प्लानिंग हमें फॉक्स के काफी देर से पीछे था कि इसके लिए हमें वीडियो चाहिए ये इतना अच्छा गाना है कि सिर्फ पिक्चर के विजुअल्स पे नहीं चलेगा और फिर ऐसा हुआ जब हमने अपने ट्रेलर में डाला ये गाना लोगों ने बहुत पसंद किया उसके एंड में आता है अगर आपने सुना है तो
एंड फिर उसके बाद डिसाइड हो गया हम वीडियो ज़रूर शूट करेंगे. फिर बस जैकी में मेरी देर थी कि हम लोग कब बंदूक उठाए और पोज करना शुरू करें. नाच गाना इसमें नहीं रखा है हमने बिकॉज ये पिक्चर का जो मूड है थोड़ा अलग है, ज़्यादा एटीट्यूड, ज़्यादा अग्रेसिव है. एंड हमने अभी शूट किया ये वीडियो. एंड जैसा आपने कहा सही कि आधा वीडियो है आधा पिक्चर की कहानी है, पर इसको पिक्चर में ज़रूर इस्तेमाल किया गया है. सचिन जिगर जो हमारे बैकग्राउंड कर रहे हैं और आई थिंक पिक्चर में भी जब आता है बहुत ही अच्छे पॉइंट पे आता है. एंड इट्स रियली गोना मेक द एक्सपीरियंस यू नो ग्रो मच हायर. हाय सिद्धार्थ, दिस इज रवि कुमार फ्रॉम बॉलीवुड स्पाई. टुवर्ड्स योर राइट, टुवर्ड्स दिस साइड. हां ओके, देयर वाबे. सिद्धार्थ, हम सभी ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यू आर द नेक्स्ट इंडियन जेम्स बॉन्ड, लेकिन अब ऐसा लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमें ऐसा लग रहा है कि ऐसा शायद नहीं हो पाएगा. ऐसा इसलिए ऐसा तूने बोला फिर तूने ऐसा कर दिया. सिद्धार्थ, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि जेम्स बॉन्ड एक्शन के साथ साथ बहुत अच्छी लंबी किसिंग सीन्स भी करते हैं, लेकिन हमने देखा है कि आपकी एक किसिंग सीन्स को यू नो कट किया गया है CBFC ने. तो व्हाट वुड यू से अबाउट दिस? यार ये जेम्स बॉन्ड इतना कुछ करता है, तूने सिर्फ किसिंग सीन देखे उसके? वो साला प्लेन से कूद रहा है, एक्शन कर रहा है, बंदूक चला रहा है, विलन को मार रहा है, आप बस किसिंग सीन के पीछे पड़े हो उसके. तो बट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. वो भी वो भी काट दिया ना लास्ट जेम्स बॉन्ड फिल्म में, वो भी काट दिया. नो बट आई थिंक यू कैन मेक देम अ प्रॉमिस दैट इनकी किसिंग की सीन भी है. करेक्ट, बट वी विल सेंड इट टू यू. सिर्फ आपके लिए है स्पेशल वीडियो. माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू जैकलिन. जैकलिन, ऐसा पहली बार नहीं है, आई थिंक आने वाले टाइम में भी होने वाला है कि आप दो फिल्में एक साथ आप प्रमोट करेंगी. इससे पहले आप कर चुकी हैं, अभी एक नेक्स्ट मूवी आ रही है उसका भी ट्रेलर अभी आने वाला है. So how does it how it's very you know difficult to promote both films at the same time? Actually bahut aasan hai. It's you do what you got to do, and I just feel lucky that at least I don't have two films coming on the same date. And I think pehle I think that used to be the case with a lot of like superstars like Amit Ji, and I mean a lot, you know, Mithun Da also used to say that there was a time where they would have two films. David sir actually also told me there was a time he had two films released on the same date. They were both super hits. But I think now, you know, we're when you have the opportunity to do films and be part of such amazing films, sometimes these things do happen. So as soon as this film finishes, I'll be going into promoting for Judwa 2. There is also a rumor that you're going to be part of Grease 3. Is that true? नहीं काटा. तो पहले सवाल का जवाब CBFC ने नहीं काटा. खुशखबरी आपके लिए. इस फिल्म के लिए आपने पोल डांस भी सीखा है, हमने सुना. कुछ शेयर करना चाहेंगे किस तरह का एक्सपीरियंस रहा? Miami में बहुत पोल डांसिंग है, सब जगह में, क्लब्स में, बीच में, जिम्स में. सो वी जस्ट came up with this idea ki ek office party hai, to office party kya hota hai Miami mein, and we thought that there could be a pole. It's her character that breaks out and decides to, you know. Yeah, and my character is such, Kavya is such that she's quite a crazy girl. She's, you know, adventurous, she loves dancing, she's a bit wild, complete opposite of Gaurav. She wants excitement, she wants adventure. And so in a party she would be someone who would jump up on a pole. And do mahine ke liye actually maine training liya hai, bahut mushkil tha. Sid bhi ne try kiya lekin successful nahi tha. He broke the pole. Main pole pe gaya, the pole 3 second ke liye aur niche aa gaya. तो बस वही था. क्यों पोल डांसिंग नहीं कर सकते हैं? बहुत टेक्निकल रीजन है एक्चुअली, लड़के नहीं कर सकते हैं. हेलो लाइव भाई सुन ले तू. अगर पहले तो लड़कों को शॉर्ट्स पहननी पड़ेगी क्योंकि आप स्किन पे चिपकते हैं, और फिर लड़कों के जो बाल होते हैं वो निकालने पड़ेंगे. फिर अगर आप बच्चे चाहते हैं तो फिर आप ज्यादा नहीं रुक सकते पोल पे. तेरी शादी हुई है? हो गई तो ठीक है, आप ट्राई कर सकते हैं. बच्चे? हाँ वो नहीं पूछा. डिपेंड्स के पोल. नहीं नहीं, सो इट्स वेरी डिफिकल्ट.
a lot has been said about you and Alia breakup. Anything you want to clarify? Because me and Alia breakup. Vijay? For what? Okay, we broke some tables, chairs. A lot. आप तो कुछ भी लिख सकते हैं हमें professional से. There's no point saying anything. Ask the question properly ना. A lot has been said. आप आजकल सिर्फ topic बोलना शुरू कर दिया आपने. आप कुछ बोलिए. राजन. सवाल क्या है आपका? सिद्धार्थ कमलिया फ्रॉम इंडिया. क्या हुआ यार? Towards your right. Towards your right. सिद्धार्थ जैसे कि गान. Over here, towards here. You know, a lot has been spoken about the kissing scene, and it is said that it is the longest kissing scene in a Bollywood film. How true are those reports? First of all, I was very surprised how that report came about. Like, who is this person who saw that scene? नहीं यार, बहुत मेहनत करी हमने, बोलो ना. That's pretty. It's the longest kissing scene in the. Yeah, yeah. Ever. I would say though, it has to probably be the most directed kissing scene ever because Raj was there. He directed shot for shot, and me and Sid at one point were like, "Gosh, what? More time, so more many, like, yeah, man. Yeah, so that, many interruptions, Raj." That's her version. I didn't have to do anything. Us. I said, "Stop it, guys." No, but he did not. He did. He said, "Stop. Can you move the board this way? Do this way." Yeah. The kissing scene. I mean, I don't know why there's a big deal about it, but the fact is, it's not cut from the film. So half the report is, or most of the report is not right. It's there. So when you see it on the Friday, you will see it. Okay. And Siddharth, you know, the action in this song looks really cool. And after the trailer, we didn't get to see a lot of action in the songs and everything. So what was the reason to hold back in terms of the action bit? In the song. Well, because this film has, it's an action comedy romantic film. So jo romantic portion hai, usme aap gaane mein abhi jo hum naach rahe hain. हमने इतना अच्छा फॉक्स ने इतना अच्छा पैसा खर्च के शूट किया हमारे साथ कोरियोग्राफर्स के हैं तो हम वो दिखा रहे थे पहले एंड दिस डेफिनेटली एन एक्शन कॉमेडी फिल्म सो इस गाने में आपको डांसिंग नहीं दिखेगा सो दिस सॉन्ग इज नॉट मेंट फॉर कोरियोग्राफी तभी हम इसके एंड में रखा है हमने इसको रखने के लिए बट इट्स एन एक्शन कॉमेडी फिल्म एंड वी हैड सॉन्ग्स इन इट दैट वर कोरियोग्राफ्ड एंड व्हाट इज द रिलीज साइज यू आर लुकिंग फॉर दैट इज सो इट्स गोइंग टू बी अ वेरी वाइड रिलीज यू नो ऑब्वियसली द फाइनल नंबर विल बी नोन नेक्स्ट वीक But you know, it's going to be as wide a release as any other big film that goes out, whether in India or internationally. So, I don't think you're going to have a problem finding a theater. Okay. Members of the media, last two questions. Siddharth Kamalia from E24. Yeah, this side. Siddharth, जो आपका गाना है बंदूक मेरी लैला वो भी बहुत खूबसूरत है और दोनों के कैरेक्टर को भी बहुत सूट कर रही हैं लेकिन आपसे जानना चाहूँगा कि जो आपके पास्ट में लैला रह चुकी हैं तो आपने किस तरह से उन्हें मनाने की कोशिश की है क्या As a gentleman, skills आपने कुछ दिखाए हैं ऐसा कुछ? Last two questions and you ask this question. पास में कौन है मेरे क्या? मेरी पास की girlfriends को मैंने कैसे मनाया? वाह, वहाँ पे तो मैं बड़े देसी घटिया रैप करता था या गाने की कोशिश करता था तब पर ऐसी मैंने ऐसी कोई पहली बात है being a true gentleman मैं ऐसी कोई गलती इतनी करता नहीं था कि लड़की इतनी रूठ जाए तो बगा आई नो आई थिंक आई नो हाउ टू ट्रीट वुमेन उनका ख्याल कैसे रखना है एटलीस्ट मेरी गर्लफ्रेंड्स का और ऐसा कोई मौका नहीं आया कि मुझे कुछ ऐसा ज़्यादा एक्शन करना पड़े या गाना गाना पड़े बिल्कुल बिल्कुल हर लड़के को रखना चाहिए हाय सिद्धार्थ ज्योति फ्रॉम ज़ूम जी यहाँ पर मेरा सवाल पहला ये है कि पहले 70s 80s में ऐसे डबल्स रोल के फिल्म आते थे अब बैक टू बैक अर्जुन वरुण और आप कर रहे हैं सब हमने शुरुआत क्या करी है पिछले साल सब आ गए अभी कितना डिफरेंट होगा और दूसरी चीज आपकी फेवरेट जो 70s 80s की थी जैसे हिमा जी की फिर शाहरुख की फिर श्रीदेवी की तो कौन सी आपकी फेवरेट रही है इन फिल्मों में से मुझे एक्चुअली एक बच्चन साहब ने सत्ते पे सत्ता में जो किया था जो पिक्चर उसके बारे में नहीं थी बट उनका डबल रोल था एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव और वो बड़े एंटरटेनिंग पिक्चर में आता है बड़े इंटरेस्टिंग पंच वे में आता है मुझे वो याद आता है और उनकी एक आँख का कलर अलग था एक लेंसेज में वो आई थिंक सब जुड़वा का यही है सब लोग कम से कम को ऐसा कोई यूज़ करते हैं कि विजुअल डिफरेंस हो तो हमारी पिक्चर में वो नहीं है हमारी पिक्चर में आई थिंक जो डबल रोल का ट्विस्ट है वो काफ़ी अलग है बाकी पिक्चरों से जो पिक्चर हमसे पहले आ चुकी है और जो हमारे बाद आने वाली है जब आप पिक्चर देखेंगे आपको ऐसी कोई सिमिलैरिटी लगेगी नहीं कि हमारी पिक्चर चाहे जुड़वा की हो या पिछड़े पिछड़े भाई नहीं है होल आइडिया टू टेक ऑन Like somebody else was saying that 70s, 80s, 90s action films, and we don't have it anymore. And we all grew up watching these big popcorn, happy, fun films. We wanted to do a take on it.
And the core of these action films in a lot of times is a double role. So we created this film with a double role, with a original action comedy feel, but took a new twist on it. So for that, you'll have to see the film. जैसे सिडनी कहा, एक्चुअली ये बहुत अलग टाइप डबल रोल है और जुड़वा एक ऑल आउट कॉमेडी है, तो वरुण का डबल रोल्स दोनों कॉमेडिक कैरेक्टर्स हैं एंड जेंटलमैन में इट्स अगेन देयर इज अ एन इंटरेस्टिंग ट्विस्ट इन द कैरेक्टर्स एंड इन द फिल्म, सो यू हैव टू सी बोथ द फिल्म्स to see it, okay? Make sure you go watch both. A gentleman first. And you'll get the twist and the film on 25th August. Thank you so much for being such a wonderful audience today. Question maybe after this the press conference. I'd love to answer it, but after the conference, yeah? Okay. Thank you so much, members of the media. And if you'd like to take some last minute photographs very quickly, in case, we'll do that. All right. Thank you, guys. Thank you so much for joining us. Thank you for coming out. Ladies and gentlemen, Bandook Meri Leela is out. You definitely have to spread the word. And gentlemen, release it on 25th of August. On behalf of Foxstar Studios, thank you so much for joining us here today. जैकलिन जी पीछे जैकलिन जी इधर मैम थोड़ा सा क्लोज जैकलिन इधर लेफ्ट में जैकलिन सामने जैकलिन यहाँ पे जैकलिन यहाँ पे मैम लैप में लैप में सरोज के कैमरे में बस सरोज के कैमरे जैकलिन बंदूक वाला